अरे वाह, केला खाते हुए शॉर्ट्स देखने का मजा ही अलग है। अरे किसने क्या तोड़ा? पापा अपने फूल के गमले को तोड़ दिया। मैं भी जाकर माँ को बता देती हूँ। अगर आप मुझे कुछ खाने को देते हैं तो मैं सेम टू सेम ऐसा ही गमला 5 मिनट के अंदर बना दूंगी। बेटा ये ले, और अपनी माँ के जगने से पहले सेम टू सेम गमला बना कर ले आ जल्दी। ठीक है पापा, 5 मिनट वेट करो, मैं अभी आया। इधर से कुछ टूटने का आवाज आया। अरे बाप रे, ये क्या देख लिया। सबसे पहले मैं मिट्टी को छान लेता हूँ और फिर इसमें पानी मिलाकर आटे की तरह गूंथ लेता हूँ। अंकल 1 मिनट, ये लो अपना लत्ती खाओ। तब तक मैं पहिए को घुमा कर मिट्टी को गमले का आकार दे देता हूँ। अरे मुझे क्या हुआ था? ये लड़का अभी तक क्यों नहीं आया? ये लो, आग भी मिल ही गया। अब इसे आग पे पका लेता हूँ। अब केवल बेंड करने का ही बच गया। ये क्या कर रहे हो तुम? कुछ नहीं, बच्चों ने मिट्टी घर के अंदर लाया था, वही साफ कर रहा हूँ। पापा फूल का गमला बनकर तैयार है। आप मम्मी से बिल्कुल ना डरो। दोस्तों, मेरे इस कारीगरी के लिए एक लाइक और सब्सक्राइब तो बनता है।